ये ग्राम मढ़िया बावटपऊ के निवासी मजदूर गण थे जो कन्नौज से अपना मजदूरी करके एक ट्रैक्टर ट्राली से लौट रहे थे और इसी डंपर से जो हम लोगों के पीछे खड़ी है डैश होकर जो है ये ट्रैक्टर ट्राली से नीचे पलट गया है, जिसमें 7 लोगों की मृत्यु हुई है और 7 लोगों को जिला अस्पताल में है वास्ते इलाज भेजाया गया, जिनकी हालत जो है काफ़ी गंभीर है।